हेलो किड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप? तो बच्चों, आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम डिस्कस करेंगे जो कि है क्लास 5th की फर्स्ट पोएम इंग्लिश की, व्हाट अ बर्ड थॉट। इस पोएम में बच्चों एक बर्ड ने डिस्क्राइब किया है अपने बॉर्न से लेकर एंड तक का पूरा जर्नी। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा एक्सप्लेनेशन बहुत पसंद आएगा। Let's start. What a bird thought. I lived first in a little house and lived there very well. The world to me was small and round and made of pale blue shell. I lived next in a little nest, nor needed any other. I thought the world was made of straw and covered by my mother. One day I fluttered from the nest to see what I could find. I said the world is made of leaves. I have been very blind. At last I flew beyond the trees and saw the sky so blue. Now how the world is really made, I cannot tell, can you? तो बच्चों, इस पोएम में हम पैराग्राफ वाइज मीनिंग समझेंगे। फर्स्ट आई लिव्ड इन अ लिटिल हाउस, यानी कि बच्चों बर्ड ये कह रहा है कि मैं सबसे पहले एक छोटे से घर में रहता था और वहाँ मैं बहुत मज़े से रहता था, और मेरे लिए जो वर्ल्ड था वो छोटा और राउंड शेप का था और वो पेल ब्लू कलर के शेल से बना हुआ था। यानी कि बच्चों वो अपने अंडे का जिक्र कर रहा है। जब एक बच्चा अंडे में होता है, एग्स में होता है, तो वो उस एग की बात कर रहा है, यानी वो उसका फर्स्ट हाउस था। तो अब उसका सेकेंड हाउस देखते हैं बच्चों। I lived next in a little nest, nor needed any other. I thought the world was made of straws and covered by my mother. तो बच्चों इसमें जो नेस्ट है, मतलब बच्चा उस नेस्ट में आ चुका है अंडे से बाहर, और क्योंकि हम सबको पता है कि जो नेस्ट होता है वो स्ट्रॉज और ट्विग्स और कॉटन वगैरह से बना होता है, जो कि और उसकी जब बच्चा एक छोटा होता है बर्ड का, तो उसकी मदर बर्ड जो होती है वो हमेशा उस नेस्ट को कवर्ड करके रखती है। तो उस बर्ड को ऐसा लगा कि सेकेंड हाउस उसका नेस्ट था। अब जब वो बर्ड थोड़ा बड़ा हो गया बच्चों, तो उसने एक दिन नेस्ट से थोड़े बाहर उड़ने की कोशिश की और उसने ये सोचा कि देखता हूँ मुझे बाहर क्या नज़र आएगा। तो जब उसने थोड़ा सा उड़कर वो अलग हुआ अपने नेस्ट से, तो उसने क्या देखा, अपने आसपास सिर्फ ट्रीज़ देखा, उसने अपने आसपास सिर्फ लीव्स देखा। तो उसे ऐसा लगा कि अरे वर्ल्ड तो लीव से बना हुआ है और मैं कितना गलत सोच रहा था। तो अब बच्चों उसे क्या लगने लगा, पहले उसे लगता था कि वो उसका घर एक एग शेल है, उसके बाद उसे लगा कि उसका घर एक नेस्ट है जो कि स्ट्रॉ से बना हुआ है और हमेशा उसकी मम्मा से कवर्ड रहता है। और थर्ड, अब जब उसने अपने नेस्ट से थोड़ा बाहर जंप आउट किया तो उसे आसपास सिर्फ लीव्स ही लीव्स नज़र आए। तो उसके अकॉर्डिंग उसका थर्ड हाउस हो गया लीव्स से बना हुआ। और अब फाइनली जब उसने ट्रीज को छोड़कर थोड़ा बाहर उड़ा वो, यानी जब वो ट्रीज से थोड़ा दूर उड़ा, तो उसने अपने आसपास क्या देखा बच्चों, उसने अपने आसपास ब्लू स्काई देखा। और तब वो सोच में पड़ गया कि अरे मैं तो अभी तक कितना गलत सोच रहा था। पहले मुझे लगा कि नेस्ट का होगा, शेल का होगा, फिर उसे लगा कि नेस्ट का होगा, फिर उसने सोचा कि शायद लीव्स का होगा, पर अब तो उसे अपने आसपास स्काई ही स्काई नज़र आ रहा था। तो अब वो कंफ्यूज हो गया और अब उसने ये कहा कि अब मुझे तो नहीं पता कि वर्ल्ड कैसा बना है, क्या आपको पता है? तो बच्चों ये पोएम इतनी ही है, बड़ी प्यारी पोएम है बच्चों। और क्या आप बता सकते हो कि एक्चुअल वर्ल्ड कैसे बना हुआ है? इसी के साथ बच्चों पोएम एक्सप्लेनेशंस ख़त्म होती है। आप अपना ख्याल रखिए, रिवीजन करते रहिए, और अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो प्लीज़ मुझे टेक्स्ट करना ना भूलें। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू।